الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه المكرمين عنده وسائر المسلمين المتبعين سعده. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت صاحب حجت قاہرہ صاحب تصانیف ظاہرہ مؤید ملت طاہرہ سنیت کی جان حقانیت کی پہچان بریلی کے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علی رحمت و رضوان اپنی نعتیہ دیوان حدائق بخشش کے اندر فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. اور ایک دوسرے شاعر نے امام حسین کے استقامت کو دیکھ کر کہا تھا کہ جل گیا خیمے اطہر لیکن دین پر آنچ نہیں آنے دی جل گیا خیمے اطہر لیکن دین پر آنچ نہیں آنے دی مرحبا جرأت ابن حیدر سر دیا بات نہیں جانے دی مرحبا جرأت ابن حیدر سر دیا بات نہیں جانے دی. آئیے ہم اور آپ انتہائی جذبہ و خلوص عقیدت و محبت کے ساتھ نبی دو جہاں خاتم پیغمبران جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود و سلام کی ڈالی محبت کی تھالی میں سجا کر پیش کریں اور ادب سے پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ و بارک و سلم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حضرات آپ دیکھ رہے ہیں منبر رسول علماء کرام سے پر ہے اور آپ کافی دیر سے تشریف فرما ہے اور کچھ دیر اور آپ کو بیٹھنا ہے. آپ اپنا وقت نکال کر یہاں آئے ہیں تو کچھ قیمتی باتیں لے کر آپ حضرات کو جانا ہے. اس لئے کہ ثواب کی نیت سے آپ چل کر آئے ہیں یہاں بیٹھیں ثواب کی نیت سے تو انشاءاللہ یہاں بیٹھ کر اپنے علماء کی باتیں سنیں گے تو ضرور آپ کو ثواب بھی ملے گا اور ایمان کو قوت بھی ملے گی. آج کے ہمارے اس دیار میں پہلی بار حضرت علامہ فرقان منظری صاحب قبلہ تشریف لائے ہیں. انشاءاللہ آپ حضرات ان کا بیان سن کر ہی تشریف لے جائیں گے. محبت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھائے کہہ دیں یا رسول اللہ, ایک بار اور کہہ دیں یا حسین. میں نے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ آیت کریمہ نازل فرمائی تو اللہ تبارک و تعالی نے صرف یہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں جتنے لوگ ظالم ظلم کرتے ہیں سب کو اللہ تبارک و تعالی نے مخاطب کیا اور اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ دنیا میں کوئی بھی آدمی اگر ظلم کرے گا تو اس کے ظلم کی ایک انتہا ہے, اگر کوئی آدمی کسی کے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گا تو اس کے ایک انتہا ہے, ایک دن ایسا آئے گا کہ اس آدمی کو اس جگہ چھوڑنے پڑے گی اور وہ آدمی اس کے ظلم کو خاک و خاک میں ملا دیا جائے گا, اس کے تکبر اور گھمنڈ کو خاک میں ملا دیا جائے گا. ہوا یہ جب آدمی کوئی بھی آدمی ہو اپنے عہدے پر ہوتا ہے اور اپنی دولت پر ناز کرتا ہے تو آدمی کچھ کام کرنے سے پہلے اگر وہ آدمی عزت بچانا چاہے تو غلط نہیں کرتا ہے, لیکن جسے عزت کی پرواہ نہ ہو وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. جسے آدمی بدنامی کے ڈر سے کبھی کوئی غلط کام نہیں کرتا ہے, لیکن اگر کوئی بدنام پہلے ہو چکا ہو تو بدنامی سے نہ ڈرے تو کوئی بھی کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. بالکل یہی حال میدان کربلا میں ہوا, یزید کو نہ گناہ کا خوف رہا نہ ظلم جنا بے عزتی کا خوف رہا اور نہ ہی کوئی اور چیز کا خوف رہا تو اس نے
ने जुल्म बालाए जुल्म किया, कई एक ऐसे काम किए जिसकी वजह से उसकी बदनामी हुई, जिसकी वजह से बेइज्जती हुई, लेकिन उसकी कोई परवाह उसने नहीं किया। बल्कि यजीद ने इतने पर बस नहीं किया, इतना बड़ा जुल्म उसने इमाम हुसैन के खानदान पर ढाया, पूरे हुसैनियों के ऊपर इतना जुल्म ढाया। आपको तारीख बताती है, तारीख उठाकर देखा गया तो पता चला इमाम हुसैन को सिर्फ शहीद नहीं किया, बल्कि इन जालिमों ने उनके ऊपर जुल्म के पहाड़ दौड़े और ऐसे ऐसे जुल्म के पहाड़ दौड़े कि कोई मुसलमान कहलाने वाला उसकी हिम्मत नहीं कर सकता है। कोई आदमी अपने आप को हुसैनी कहने वाला ऐसा हिम्मत नहीं कर सकता है। कोई आदमी अपने आप को कलमा गो कहने वाला ऐसे हिम्मत नहीं कर सकता है जैसे यजीद ने करके दिखाया है। हजरत सिर्फ उतने पर बस नहीं किया कि इमाम हुसैन को शहीद कर दिया, बल्कि इन जालिमों की हिम्मत इतनी बढ़ गई कि इमाम हुसैन को शहीद कर दिया, अब्बास के बाजू को शहीद कर दिया, कासिम की जवानी को लूट लिया, अली अकबर की जवानी को खाक में मिला दिया। अपने हिसाब से देखा कि हमने हुसैन को आज शहीद कर दिया, हुसैन दुनिया से चले गए, लेकिन उसे मालूम नहीं है कि हुसैनियों के ऊपर जब तुमने तलवार चलाई थी तब भी हुसैन जिंदा था, आज भी हुसैन जिंदा है और कयामत तक हुसैन जिंदा रहेगा, क्योंकि इसकी गारंटी किसी और ने नहीं बल्कि इसकी गारंटी परवरदिगार ने लिया है। अल्लाह फरमाता है कि आज भी वो शहीद जिंदा है, कल भी जिंदा रहेगा। और अकीदा हो तो बरेली के ताजदार की तरह आला हजरत सरकार तो कसम खा के कहते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। हुसैनियों को उन लोगों ने समझा था कि हमने आज शहीद कर दिया, लेकिन पता नहीं कि वो हुसैन को और ज्यादा मर्तबा देने के लिए आए हैं, हुसैन को शहीद बना के आए हैं। मेरे दोस्तों और तारीख का मुताला करें, पता चला कि यजीदियों ने सिर्फ इमाम हुसैन के ऊपर जुल्म के पहाड़ नहीं दौड़े, बल्कि इतना इस कदर जुल्म के पहाड़ दौड़े। तारीख बताती है अगर वाकयात पढ़ने के बाद देखा जाए आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इन जालिमों ने इमाम हुसैन के निवासे रसूल के साथ कैसा सुलूक किया है आप बताइए। उन्हीं के नाना जान का कलमा पढ़ते हैं और उन्हीं के निवासे को करबला के मैदान में शहीद कर रहे हैं। इन जालिमों ने इतने पर बस नहीं किया बल्कि इमाम हुसैन को शहीद कर दिया। और उसके बाद तारीख बताती है कि इन यजीदियों जालिमों ने इमाम हुसैन के जिस्मे पाक से कपड़ा भी उतार लिया और घोड़ों के टापों से उनके जिस्मे पाक को रौंद दिया, हड्डियां चूर चूर हो गई, हड्डियां चुकना चूर हो गई, हड्डियां टूट गई। इमाम हुसैन के ऊपर उन जालिमों ने इतना जुल्म किया, खेमा की तरफ आगे बढ़े तो खेमा में आग लगा दिया और आग जला उस खेमा को जला दिया, सामान लूट लिया, औरतों को कैदी बना लिया। हजरत सकीना, हजरत शहरबानो और आपके साथ जो औरतें थी उनको कैदी बना लिया, बीमार ज़ैनुल आबिदीन को अपने साथ कैदी बना लिया, हाथों में हथकड़ी डाल दिया, पाँव में बेड़े डाल दिया। इमाम हुसैन के घर वालों को कैदी बनाकर इन जालिमों यजीदियों ने अपने साथ नंगी पीठ पर सवार किया। इमाम हुसैन का सर खोली बिन यजीद ने उठाया, शिमर कबीस ने उठाया। उसके बाद खोली बिन यजीद जब करबला के मैदान में इमाम हुसैन का सर लिया, अपने नेजे में लगाया और नेजे में लगाने के बाद उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद के पास कूफा ले जाने लगा। अमर इब्न साद खुद उसी मैदान में रुक गया, एक दिन रुक गया। जुमा के दिन इमाम हुसैन की शहादत हुई, जुमा के दिन हजरत कासिम की शहादत हुई, जुमा के हजरत अब्बास के अलम्बर शहादत हुई, हजरत अब्बास अलम्बरदार की शहादत हुई। जुमा के दिन ये करबला के मैदान में घर के इमाम हुसैन के खानदान के लोग शहीद किए गए और अमर इब्ने साद खुद मैदाने करबला में रुक गया। जितने यजीदी मर गए थे सबके लाश को इकट्ठा किया, उन पर जनाजा की नमाज पढ़ी, लेकिन कासिम के जनाजे को पड़ा रहने दिया, हुसैन के जनाजे को पड़ा रहने दिया, उनके खानदान के लोगों को वैसे ही तपते मैदान में पड़ा रहने दिया। उसके बाद तारीख आती है कि जब खोली बिन यजीद ने उसको अपने इमामे पाक के सरे पाक को अपने नेजे पर लगाया तो उसे उठाकर सबसे बुलंद कर दिया, उठाकर के दुनिया वालों को एक पैगाम दे दिया, ए दुनिया वालों और देख लो, अपनी आंखें खोल कर देख लो, मेरा हुसैन कल भी बुलंद था और आज भी बुलंद है और कयामत तक बुलंद रहेगा। क्यों? इसलिए कि जिसको अल्लाह बढ़ाता है उसे कोई गिरा नहीं सकता।
अल्लाह ने इमाम हुसैन को जो बुलंदी अता फरमाई है, आज इमाम हुसैन की बुलंदी को उन यजीदियों ने बता दिया, अपने नेजे में इमाम पाक का सर लगाया और सबसे ऊंचा करके बता दिया, वरफाना लका जिक्रका है साया तुझ पर, वरफाना लका जिक्रका है साया तुझ पर, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा, बोल बाला है तेरा जिक्र है ऊंचा तेरा। और ये सोच रहे थे कि हमने हुसैन को मिटा दिया, लेकिन इन्हें पता नहीं कि जिसकी हिफाजत अल्लाह करता है उसे कोई नहीं मिटा सकता है। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। और आज शायर कहता है, नूरे हक समय इलाही को बुझा सकता है कौन, नूरे हक समय इलाही को बुझा सकता है कौन, जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन, जिसका हामी हो खुदा उसको मिटा सकता है कौन। इमाम हुसैन नदी अल्लाह ताला अन्हु को उन सब शहीद कर दिया, उनके सरे पाक को खोले बिन यजीद ने अपने साथ लिया और अपने नेजे में लगाकर बुलंद किया। आगे आगे इमाम हुसैन का सर जा रहा है, पीछे पीछे उनके घर के कैदी जा रहे हैं, उसके बाद सिपाही जा रहे हैं। मेरे दोस्तों जरा चलने का अंदाज देखो, जब कूफा के मैदान से चले, करबला के मैदान से चले, इमाम पाक का सर सबसे आगे कर दिया, उसके बाद उनके घर वालों को कर दिया, यानी वो हुसैन के सर को आगे करके बता रहे हैं कि मेरा हुसैन कल भी इमाम था, आज भी इमाम है और कयामत तक इमाम रहेगा। क्यों? इसलिए कि उसको इमाम किसी दुनियादार ने नहीं बनाया, बल्कि नबियों के ताजदार ने बनाया। अल्लाह अल्लाह जिंदाबाद अल्लाह यार। इमाम पाक का सर उसने लिया और सबसे आगे कर दिया, उसके बाद उनके